नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल घरेलू उपाय अपनी सोच में। तो आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में सूखी खांसी का सही इलाज घरेलू उपाय में। तो हम लेते हैं एक बड़ा चम्मच हल्दी और लगभग 50 ग्राम तक ऑर्गेनिक गुड़ शुद्ध और 1/4 नमक और 1/4 काली मिर्च और 1 चम्मच देसी घी, वो भी गाय का। तो दोनों को जितने भी आइटम हैं 1/4 काली मिर्च लेनी है आपको, 1/4 चम्मच नमक लेना है और 1 बड़ा चम्मच हल्दी लेना है। इन चारों आइटम को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद छोटी छोटी गोलियां बना लेनी है इनकी। छोटी छोटी गोलियां बनाने के बाद आप बच्चों को सुबह शाम दे सकते हैं और बड़े इसे दिन में 3 से 4 बार ले सकते हैं। इससे सूखी खांसी में बहुत ही जल्द आराम मिलेगा। तो आशा है कि वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद।